साबिर अली साहब से खारिज करता हूँ सदर मस्जिद कोटला से सदर
టౌన్ ఎంఐఎంలో ఇస్ శేర్ కోట్లాకి హాలాత్ కా జాయజా లేకర్ వహాన్ సే వాకిఫియత్ హాసిల్ కర్తే హుయే బాడీ కో తష్కీల్ దియా జాయే బాజాబ్తా వార్డ్ వైస్ కమిటీయా బనాకర్ జమాత్ కో తష్కీల్ దేనా థా లేకిన్ వక్త్ కమ్ రహనే కీ వజా సే బల్దియా కే ఎలక్షన్ బహుత్ ఖరీబ్ హై వక్త్ కమ్ రహనే కీ వజా సే అడాప్ బాడీ కీ మంజూరీ దీ గయీ ఔర్ ఉస్ మంజూరీ మే శేర్ కోట్లా కీ సదరత్ కే లియే జనాబ్ సాబిర్ అలీ సాహబ్ కో సదర్ కీ హైసియత్ సే ముంతఖబ్ కియా గయా ఔర్ ముకమ్మల్ కీ హైసియత్ సే మేరా నామ్ ముంతఖబ్ కియా గయా హమారే ఖాయిదీన్ జో ఆలా ఖాయిదీన్ నే యే కహా కీ ఉస్సే పెహలే భీ ఆప్ లోగ్ బఖూబీ జాంతే హై జబ్ 2006 మే మజ్లిస్ ఖాయిమ్ హుయీ జబ్ భీ ముతమ్మద్ కీ హైసియత్ సే మేరా హీ ఇంతఖాబ్ అమల్ మే ఆయా థా ఔర్ మేరీ కార్కర్దగీ మే పెహలీ మర్తబా శేర్ కోట్లా కే అందర్ 5 కార్పొరేటర్స్ నే 5 కౌన్సిలర్స్ ముంతఖబ్ హుయే ఔర్ ఇస్మే బల్దియా కే అందర్ సదర్ నాయబ్ సదర్ నషీద్ కా ఓహ్దా పర్ హమారా ఏక్ నుమాయిందా ఫాయిజ్ హువా థా కి హమారీ కార్కర్దగీ కో మద్దెనజర్ రఖతే హుయే హమారే ఆలా ఖాయిదీన్ నే దుబారా ముజే ముతమ్మద్ కే లియే ముంతఖబ్ కియా యే వాజే కర్తా హూం యే జో పార్టీ హై ఇన్షాల్లాహ్ ఆపసీ ఇఖ్తిలాఫాత్ కో దూర్ కర్తే హుయే జమాత్ ముంతఖబ్ హుయీ హై ఇస్మే పూరే నౌజవాన్ సాథీ హై యే కిసీ మొహల్లే కీ జమాత్ నహీ హోతా యే కిసీ ఖాస్ పార్ట్ కీ జమాత్ నహీ హోతా బల్కి యే శేర్ కోట్లా కీ తమామ్ వాడో కీ తమామ్ లోగో కీ జమాత్ హై ఇస్మే సబ్ మిల్కర్ కామ్ కర్నా హై ఔర్ హమ్కో మజ్లిస్ ఇత్తిహాదుల్ మిల్లత్ సారే మహల్లే వాలే ఏక్జుట్ హోకర్ సారే యూత్ కే నౌజవాన్ మశ్వరే కే సాథ్ ఏక్ శబ్ద్ కా నామ్ పేష్ కీజియే ఉస్కే బాద్ ఎలక్షన్ కే అందర్ జో కౌన్సిలర్ కే లియే ఖేరా కర్నా హై సబ్ కీ తాయిద్ హాసిల్ హోనే పర్ బీ ఫార్మ్ దియా జాయేగా యే జో ఆప్ లోగ్ తాయిద్ కా నామ్ పేష్ కరేంగే వో హమ్ లోగ్ యహాన్ సే డిక్లేర్ నహీ కరేంగే ఫిర్ హమ్ లోగ్ ఇస్కే ఇత్తిలా హైదరాబాద్ తక్ పహుంచాయేంగే వహాన్ సే జిమ్మేదార్ మజ్లిస్ కే రుకన్ అసెంబ్లీ యా జిమ్మేదార్ అహ్బాబ్ కో అసద్ సాహబ్ యహాన్ పర్ భేజేంగే ఉస్కే బాద్ ఉన్కీ తహ్కీకాత్ కీ జాయేగీ ఉస్కే బాద్ ఉన్హే బీ ఫార్మ్ దియా జాయేగా మజ్లిస్ కా ఆప్ లోగో కో మాలూమ్ హై శేర్ కోట్లా కే అందర్ ఔర్ ఇస్ వక్త్ యహాన్ కీ కౌన్సిల్ మే ముఖాబిలా అగర్ హమారా రహేగా తో టీఆర్ఎస్ ఔర్ ఎంఐఎం కా రహేగా కాంగ్రెస్ కా తో నామో నిశాన్ శేర్ కోట్లా హీ నహీ బోలూం కహీ భీ నహీ హై అబ్ రహీ బీజేపీ బీజేపీ కా క్యా హాల్ హై హమ్ ఆప్ లోగ్ బఖూబీ జాంతే హై లిహాజా ఇస్ వక్త్ హమ్ ఇత్తిహాద్ కే సాథ్ కామ్ కర్నే కీ జరూరత్ హై మిల్ జుల్ కర్ కామ్ కరేంగే తో హమారే జ్యాదా సే జ్యాదా కౌన్సిల్ ముంతఖిబ్ హోంగే అబ్ జబ్ హమారీ జ్యాదా కౌన్సిల్ ముంతఖిబ్ హోంగే మెజారిటీ జ్యాదా రహేగీ తో ఫిర్ హమారా వైస్ చైర్మన్ భీ ముంతఖబ్ హో సకేగా జైసా కీ సాబిఖా మే హువా ఇస్ తరహ హమ్ సబ్ మిల్కర్ కామ్ కరేంగే అప్ని మెజారిటీ జ్యాదా దిఖాయేంగే జ్యాదా కౌన్సిల్ ముంతఖిబ్ కరేంగే తో హమారా బల్దియా కే అందర్ హమేషా ఏక్ ముస్లిమ్ నుమాయిందా నాయబ్ సదర్ నషీద్ బన్కర్ రహేగా ఇస్లియే మే తమామ్ లోగో సే ఖ్వాహిష్ కర్తా హూం के जितने भी सदूर से वार्ड पे और नौजवान तमाम बाबा शुक्रिया अदा करता हूँ इस वक्त आप तमाम लोग हमारे लिए फिर हफ्ते कराए कल अकबर असद साहब के वहाँ ऑफिस से फोन आया था दारुसलाम से ताकि आकर जो अब तक जो हालात चल रहे थे उल्टे के इलेक्शन से पहले बाड़ी बनाएंगे और इससे पहले भी हैदराबाद वाले 3-4 मरतब आए थे बाड़ी बना के इलेक्शन करना है
और बहुत हालात के बाद आप तमाम लोगों को सब लोग से वाकिफ़ है कि हालात ऐसे गुजरे। इससे पहले भी इंतखाब में 5 काउंसलर जीते, फिर अभी 4-5 महीनों से सदर का निकाल दिया गया है, उसके बाद फिर हालात बहुत ऐसे ऐसे चले। कई लोग सदर उम्र था इनकम था, रोज़ एक एक वफाएँ चलते गए। खैर अल्लाह का शुक्र है, आप तमाम नौजवानों के दुआओं से कल जो सो अकबरुद्दीन अवैसी साहब ने मुझे सदारत का क्लियरेशन सर्टिफिकेट दिया है, और मैं जो सो मैं कुछ भी नहीं हूँ, आप तमाम लोगों के दुआओं से आप लोगों के तमाम लोगों की मदद से वो मुझे सदारत बनाया गया है। क्योंकि तकरीबन 3-4 मरतबा आके यहाँ पर हैदराबाद के लोग रिकवरी कर गए, उसके बाद फिर करीमनगर बुलाया गया। करीमनगर में मुझे और अनवर भाई को बिठाए, हमारे चांद भाई को बिठाए, बिठा के इस सदारत क्या से मत लड़ो, आप लोग पार्टी क्या से काम करो, पार्टी के लिए काम करो, सब मिल के एक रह के काम करो। फिर हमारे चांद भाई को भी जो उनसे भी बात हुई थी उस दिन करीमनगर के सदारत जनाब अहमद हुसैन साहब, उसके बाद जो सो चांद भाई बोले हम सब मिल के करेंगे बोले, और दूसरे सदर साहब थे वार्ड ऑफिसर साहब थे, और हमारे अनवर भाई को भी फोन पे बात हुई, फिर अनवर भाई भी वही बोले, सब मिल के पार्टी अध्यक्ष साहब ने फिर एक बार मशवरा कर ले के असद साहब से, फिर उसके बाद मुझे सदारत का मौका दिया, और अनवर भाई को सेक्रेटरी बनाए, और हमारे 5 लोगों को जेड सेक्रेटरी बनाए और कैशियर बनाए। और असद साहब एक कहना कह रहे थे, और मैं फ़ोन करा था 10-15 जिसको भी इंशाल्लाह सदर बनाएंगे आप अच्छा मजबूती से काम करो, चाहे वो अनवर भाई बनाओ या चामी बनाओ किसको भी बनाओ, सब मिलके काम करो, और पूरे नौजवान साथियों को लो, जितने पुराने साथियाँ नए साथियाँ जो भी जमात से बाहर गए हैं फिर से उनको जॉइन करा लो बोलेंगे, और जो सो जितने नौजवान जो अभी तक जो सो पार्टी में कोई सदर बनता नहीं बनता, ऐसे हालात बहुत चल रहे थे, आप लोग सब वाकिफ है इससे। तो असद साहब ने बोला जितने भी नौजवान भाई नौजवान बच्चे हैं उन तमाम लोगों को लो, युवा वाले को लो, लेकर काम करो इंशाल्लाह। इससे पहले 5 जो काउंसलर जीते, अब 7-8 काउंसलर तो जिता के लाना है, और इंशाल्लाह असद साहब ने ये भी कहा कि 1 या 2 मरतबा जो सो पढ़ने के लिए प्रोग्राम देंगे बोल के, इंशाल्लाह हो सकता। और कल गुलाम अहमद साहब से बात हुई थी, इंशाल्लाह 10-12 दिन के अंदर असद साहब का भी प्रोग्राम रहेगा, इंशाल्लाह कोशिश तो करें। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि नौजवान बच्चों जितने भी नौजवान हैं और जितने भी हमारे बुजुर्ग दीन हैं जितने भाई हैं सब मिलकर काम करेंगे। हमारे पार्टी से हमें, लेकिन हमारे से पार्टी नहीं है, मैं भी चलेगा तो पार्टी चलते रहती है, रफ़ी भाई आए चले गए, मैं भी चले आ सकता, अनवर भाई चले आ सकते, लेकिन पार्टी है चलते रहती, पार्टी का काम चलते रहता, कि हम सब मिल के पार्टी के से काम करेंगे, ना साबिर भाई के से, ना अनवर भाई का से, ना और कोई ग्रुप के से, और जितने भी लोग सब मिल के सोच लिए अब यहाँ जितने बैठ के इंशाल्लाह मैं समझता हूँ काउंसलर इलेक्शन से पहले इससे 10 गुना ज़्यादा लोग हमारे सामने रहेंगे इंशाल्लाह। उम्मीद करता हूँ असद साहब आने वाले हैं, आप तमाम लोग जितने भी आए हैं हर आदमी एक आदमी 10 को तैयार करेंगे, उनको सोच लिया तो यहाँ से 1000 आदमी तैयार होते, ये जो ये फंक्शन हॉल जो दिख रहा इंशाल्लाह ये फंक्शन हॉल से जगह बसी हुई हर अल्हम्दुलिल्लाह कल आए हम एक दिन में करें, आप जितने भी लोग आए हमारे लिए 25 के लिए आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन अब मैं ये कहना चाह रहा हूँ अब सामने हालात इलेक्शन के, सब मिलके काम करेंगे, हर वार्डों में वक्त दीजिए सब, मैं भी आपके वार्डों में आऊँगा, हमारे वार्ड में फिरना है, पूरे गांव के इस पर काम करना है, मजलिस 1 महीने 2 महीने के लिए पूरे गुटले किए पूरे जहाँ काम करेंगे, और आप तमाम लोग साथ दीजिए मेरा, मैं भी इंशाल्लाह तो सबके साथ रह के आप लोगों के इस पर रह के काम करूँगा, ना मैं खुदा आने से मैं कोई बड़ा नहीं बन गया, मैं कुछ ये नहीं हूँ, जब भी जैसा हो इंशाल्लाह आज भी वैसा रहूँगा, आप सबके साथ में रह के काम करूँगा। जितने युवा हैं तमाम लोगों से मिलिए, जितने सब लोग हैं गांव के उनसे भी मिलिए, उसके पूरे वार्डों में फिरकर काम करने के लिए कहा है इंशाल्लाह। कल या परसों से हम लोग जो मेन बाड़ी के मेम्बर्स और हैं उन लोग सब बैठ के इंशाल्लाह जो जो ये करने का है हालात के हिसाब से वार्डों का इसमें काम करेंगे। परसों हालात आप देख रहे हैं, अभी TRS भी है, कांग्रेस भी है, सब जमात आ रहे, सब जमात आ जा रहे, जितने भी जमातों में जा रहे। कल हमारे साथ एक 20-25 बच्चे आए थे, देखे आप लोग
ताकि वहाँ पे एमएलए 6-7 MLA लाइन से बैठ के हर एमएलए के सामने आदमी आ रहा, काम करा ले रहा, जा रहा, बुढ़ी आ रही, बड़ी आ रही, जवान आ रहा, पैसे वाला आ रहा, गरीब आ रहा, हर आदमी आ रहा, आप तमाम लोग देख रहे, जाके कोई एमएलए के पास या एमपी के पास ठहरो, एक घंटे तक घर के बाहर सुग्री के ऐसा ठहरना पड़ता, मैं आ बोलो तो उनसे मौका देंगे, जाना पड़ रहा, नहीं तो वापस आना पड़ता। वो जमा साथ देने वाली है, मस्जिद को साथ देंगे, इंशाल्लाह मस्जिद कामयाब होंगे, मस्जिद से कामयाब होंगे, असद साहब भी कामयाब होंगे, असद साहब की ताकत बनेंगे, तो इंशाल्लाह उन्होंने अपने तेलंगाना वर्ग में हर जगह का उन्होंने इत्यात करते रहेंगे, हर जगह के मुसलमानों पर से उन्होंने लड़ रहे, यूपी बिहार हर जगह आप लोग देख रहे हैं, अब तो हर एक को मालूम है, व्हाट्सअपों पर आ रहा, फेसबुक पर आ रहा, हर आदमी देख रहा, अब तो हालात कितने गुजर रहे देखो, अब एक महीने के अंदर कितने नौजवानों को मारते सो व्हाट्सअपों पर फेसबुकों पर आ रहा, खाली चलते हैं तो मार रहे, कोई प्रोफेशन मार रहे, कुछ कर रहे, कभी गायों का मसाला लगा के कर रहे। तो मैं ये चाह रहा हूँ कि हमारे पुराने दुश्मनियाँ, घर के दुश्मनियाँ, जितने भी आजू बाजू के पड़ोसी के, ये सब दुश्मनियाँ को दिल से निकाल दे के हम मस्जिद के वास्ते काम करेंगे, तो इंशाल्लाह असद साहब कामयाब होंगे, असद साहब की ताकत होंगी, उससे हर जगह लड़ सकते। अब तुम देख रहे कितने जगह मुसलमानों को मारा गया, कितने बार गया वास्ते परेशान गया, यहाँ के कुरेशों को कितने बार सताया गया, ताकि जब भी मस्जिद जा रही थी, इससे पहले मस्जिद जा रही थी, इंशाल्लाह आंदा भी जाएंगे, हर एक के वास्ते मस्जिद काम करने के वास्ते तैयार है, मुसलमान बन गए, दलित भाई रहो और कोई भी रहो, जिससे भी नाइंसाफी हुई थी, इंशाल्लाह हम तमाम लोगों का साथ देने के वास्ते तैयार है। जो कौंसल ठहरने वाले हैं या नहीं ठहरने वाले सब मिलके एक मस्जिद का साथ दीजिए, एक यहाँ का चेयरमैन या वाइस चेयरमैन या 10 काउंसलर 5 काउंसलर रहेंगे, असद साहब को भी बोलने में दिक्कत नहीं होगी, चाहे ताकत के साथ बोल सकते, हर गांव में मस्जिद का ये है बोल के। इस वक्त तो हालात तो बहुत नासिक चल रहे, तकरीबन जगह मुसलमानों को मारा जा रहा, करा जा रहा, खाली वाहद एक जमात है जो असद साहब हर जगह पे उसका एहतियात कर रहे हैं, आप लोगों को अब हम लोग उनका मदद नहीं करें, बिखर कर रहेंगे, कोई काउंसलर कांग्रेस का जीतो, टीआरएस का जीतो, कोई भी जाके दम से बात करने वाला नहीं रह सकता, जो मस्जिद बात कर सकती, जैसा असद साहब बात कर रहे हैं पार्लियामेंट में, अकबरुद्दीन अवैसी साहब बात कर रहे हैं, इंशाल्लाह यहाँ पर भी 5 काउंसलर थे हमारे, मेयर वाइस चेयरमैन साहब भी थे, इंशाल्लाह अब जो हुआ जो भी हालात से गुजर गए, लेकिन अपने पीछा छोड़ना, पीछे पलट के देखना नहीं है, जिस तरह नदी अपना सामने चलेगा जो देखती है, उस तरह से पीछे गुजरगा मत देखो, सामने के हालात देखो, सामने इलेक्शन रहे। जो पैसा दिया गया है, समस्या को दिया था, तो हमारा हक है, इनके घर से 300 है, इनके इससे 300 है, हम हिंदुस्तानी है, जितना उनका आए है उतना हमारा है, जो हमारे 4-5 कौशल थे उनको थोड़ा बहुत लड़के करें, इंशाल्लाह अपनी कौशल में आने वाले तकरीबन नौजवान रहेंगे, इंशाल्लाह हर गाँव को मजबूती के साथ करेंगे, इंशाल्लाह अब जो जितने भी वार्डों में मसाइल थे जो मुसलमानों के हर तरीके के औरतें बेवा हुए जितने परेशान थे, आप देख रहे कई जगह दर्दन में ठोकरा खा रहे, दुआ गुजार रहे, हमारा वार्ड है, इंशाल्लाह उसमें हम तब्दीली लाएंगे, सबके मशवरे से काम करेंगे। और सबका में जो मजलिस कायम हुई थी 2006 में, जब मैं मुतमद था, पार्टी से जुड़ गया था, अब वाकिफ थे हमारी रोड के ऊपर कोई जमात की पार्टी ने पार्टी ऑफिस नहीं थी, सिर्फ मजलिस की रोड पर परचम लहराता था, ऑफिस हमारी थी, लेकिन फिर पिछले 4-5 साल से वो ऑफिस गायब हो गई, यहाँ पर जो काम ठप हो गया था मजलिस का, अब वैसा नहीं होगा, जल्द से जल्द हमारे सदर साहब मजलिस की दफ्तर का इफ्तिताह करेंगे और हमारे डिस्ट्रिक्ट के आला कायदे आएंगे, उनके हाथों से जमात की ऑफिस का दफ्तर भी यहाँ दिया जाएगा, और जो भी मसाइल है वहाँ पर बैठ कर हम हल कर सकते हैं, और तमाम नौजवानों से ख्वाहिश करता हूँ कि वो मजलिस के अंदर शमूलियत इख्तियार करें और अपने इख्तलाफात को दूर करते हुए मजलिस के हाथ मजबूत करें, और इस आने वाले बल्दी इलेक्शन में हमारा टारगेट कम से कम 8-10 मजलिस के नुमाइंदे मजलिस बल्दिया में पहुँचना है, इस बात को मद्देनजर रखते हुए काम करने की कोशिश करें, और मैं तमाम नौजवानों से
جو اپنا قیمتی وقت نکال کر ہمارے اس پروگرام میں شرکت کریں ان کا بہت ہی مشکور اور ممنون ہوں اور تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اس کے بعد پروگرام کا اختتام کیا جا رہا ہوں.